Assalamu alaikum to students. Welcome to all of you in this semester. Today is our first lecture, and the subject that I will teach you is literary criticism and theory. Today, since it is a first class today, so in this class I will give you the introduction to criticism. I will teach you what is criticism. I will tell you about criticism from different point of views, from different viewpoint, from general to specific. So let's start. Remember, it is a very interesting subject. If students take interest, it is very interesting. And if students take definitely it becomes a little boring. It is a subject that covers almost every other subject because it is criticism. And what is criticism? This is something we will discuss right now. First of all, what is criticism? So, criticism is the practice of judging the merits and demerits of something. Of course, when we want to judge something, when we want to judge the good and bad qualities of anything, that is called criticism. And it is not the job of everyone, only those who have specialty, only those who are specialized in that particular area, they can do it. For example, if I want to give my criticism, or if I want to criticize the batting of any cricketer, I'm just giving you a simple example. मैं आपको एक simple example दे रहा हूँ कि अगर मैं किसी cricketer की, किसी batsman की technique को criticize करना चाहता हूँ, यानी कि मैं बताना चाहता हूँ कि उसकी technique कैसी है, so definitely I should know about batting myself. मुझे खुद batting का पता होना चाहिए. And I must have spent time in doing batting. ऐसी नहीं हो कि मैं गली में खेल रहा हूँ और मैं criticize कर रहा हूँ भाई जो इंटरनेशनल लेवल पे खेल रहे हैं उनको, ऐसा नहीं है. मुझे खुद भी, मेरा खुद भी अच्छा खासा बहुत गुजरा हुआ होना चाहिए इंटरनेशनल लेवल पर जिस पे मैं क्रिटिसिज्म करना चाह रहा हूँ. अगर इफ आई हैव नॉट स्पेंड माय टाइम एट इंटरनेशनल लेवल, इफ आई हैव नॉट प्लेड इंटरनेशनल क्रिकेट एंड एज अ बैट्समैन, सो इफ आई क्रिटिसाइज देन माय क्रिटिसिज्म विल बी ऑफ नो इम्पोर्टेंस. तो मेरी क्रिटिसिज्म की कोई अहमियत नहीं होगी. ये एक जनरल मिसाल दे रहा हूँ कि अगर आप किसी बैट्समैन को क्रिटिसाइज करना चाहते हैं इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, तो आप खुद उस लेवल पर खेल चुके हों, फिर आपको पता चलेगा कि व्हाट आर द गुड थिंग्स और व्हाट आर द बैड थिंग्स ऑफ दैट बैट्समैन, कहाँ पे वो क्या कर रहा है, कहाँ पे वो क्या चीज़ मिस कर रहा है, आप बता सकेंगे. सो क्रिटिसिज्म इज द प्रैक्टिस ऑफ जजिंग द मेरिट्स एंड डी मेरिट्स ऑफ समथिंग, बट दिस कैन बी ओनली डन व्हेन अ पर्सन हैज दैट मच कैपेबिलिटी, व्हेन अ पर्सन पजेसेस समथिंग यू नो रिलेवेंट क्वालिफिकेशन ऑफ दैट पर्टिकुलर एरिया. Criticism is the act of giving your opinion or judgment about the good or bad qualities of something or someone, especially books, films. मैंने आपसे कहा कि criticism किसी भी चीज़ पर हो सकती है. Criticism ये जो आपके पास अभी आपके पास जो है literary criticism है. Literary criticism is related to literature. Literary criticism and theory. It is related to literature. Otherwise, if you talk about criticism in general, so criticism is something that can be done on anything. किसी भी चीज़ पर हो सकती है. दुनिया भरी पड़ी क्रिटिसिज्म से, यानी कि आप किसी स्विच से लेकर जहाज तक जो है ऑब्जेक्ट पर आप क्रिटिसिज्म लिख सकते हैं. किसी भी फिल्म, ड्रामा, बुक, लिटरेचर पर आप क्रिटिसिज्म लिख सकते हैं. किसी भी आर्ट पर आप क्रिटिसिज्म लिख सकते हैं. यू कैन राइट क्रिटिसिज्म ऑन एनी यू नो क्लोथ्स, ऑन एनी डिज़ाइन, यू नो किसी भी चीज़ पर आप क्रिटिसिज्म लिख सकते हैं. It brings improvement in a piece of work. Criticism se hota kya hai? Criticism ka main maksad kya hai? What is the main purpose of criticism? Bahut se log samajhte hain ki criticism is only negative thing. They think that by doing criticism you are demotivating people. You are just you know encouraging discouraging people. Can you listen to my voice clearly? Students are joining very late. That's a problem. Only yes sir. आप लोगों को मेरी आवाज, वी आर लिसनिंग योर वॉइस, या जी सर. सो वेलकम टू ऑल ऑफ यू एंड विश यू ऑल द बेस्ट फॉर द सेमेस्टर एंड जी सर. थैंक यू सर.
उम्मीद करता हूँ, आई होप दैट इंशाल्लाह यू विल बी एज एक्टिव एज यू वर इन द प्रीवियस सेमेस्टर और यू विल डेफिनेटली बी मोर एक्टिव देन द प्रीवियस सेमेस्टर, क्योंकि जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे तो ऐसे ऐसे आपके पास चैलेंजेस ज़्यादा से ज़्यादा होंगे। लास्ट सेमेस्टर में आप लोगों के पास फिक्शन था, अब आपके पास लिटरेरी क्रिटिसिज्म है, और मैं शुरू में बता चुका हूँ जब एक या दो स्टूडेंट ने ज्वाइन किया था, तो मैं चाहूँगा कि सारे स्टूडेंट ज्वाइन करें। तो मैंने क्या बताया था, ये कि लिटरेरी क्रिटिसिज्म इज अ सब्जेक्ट दैट कवर्स ऑलमोस्ट एवरी सब्जेक्ट दैट इज रिलेटेड टू लिटरेचर। वाई? बिकॉज इट इज क्रिटिसिज्म ऑन लिटरेचर, इट इज क्रिटिसिज्म ऑन लिटरेरी वर्क। एक तो मैं अभी तो मैं आपको सिंपल जनरल क्रिटिसिज्म बता रहा हूँ, फिर नेक्स्ट सेकंड जो क्लास होगी वो होगी व्हाट इज लिटरेरी क्रिटिसिज्म, बट राइट नाउ आई एम टेलिंग यू सिंपल क्रिटिसिज्म। तो लिटरेरी क्रिटिसिज्म का मैंने बताया और बताना अभी दोबारा बता रहा हूँ कि इट इज अ सब्जेक्ट दैट कवर्स ऑलमोस्ट एवरी सब्जेक्ट ऑफ लिटरेचर। वाई? बिकॉज इट क्रिटिसाइजेस देम। अब मिसाल के तौर ट्रेजेडी क्या होता है, ड्रामा जो है उसके उसके क्या एलिमेंट्स हैं, फिक्शन के बारे में how can we make a piece of work successful work and many other things, what are the flaws, what are the faults of a bad drama or bad piece of literature, ye sab aapko kis tarah chalega criticism mein, literary criticism mein. Anyhow, so right now I'm telling you about simple criticism. So criticism is done, or it is done to bring improvement in a piece of work. तो किसी भी चीज़ में अगर आप इम्प्रूवमेंट लाना चाहते हैं, बेहतरी लाना चाहते हैं, तो उसके लिए अच्छी क्रिटिसिज्म होनी चाहिए, एंड दैट क्रिटिसिज्म शुड बी कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म। कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म मींस पॉजिटिव क्रिटिसिज्म। देयर आर टू टाइप्स ऑफ क्रिटिसिज्म मेनली, वैसे तो हैं और भी एग्जाम, लेकिन दो जनरली आपको बता रहा हूँ कि मेन टाइप्स है, चीज़ें होती है क्रिटिसिज्म में, एक होती है पॉजिटिव, दूसरी होती है नेगेटिव। यू विल फाइंड जो क्रिटिसिज्म के अंदर बायसनेस का भी बहुत अमल दखल आ जाता है, अनफॉर्चुनेटली यू विल फाइंड प्रेजुडिस। फॉर एग्जाम्पल, इफ़ यू आप किसी ऐसे शख्स को के काम को क्रिटिसाइज कर रहे हैं जिससे आपको खुद थोड़ा पर्सनल के साथ इंटरेस्ट है, सो योर क्रिटिसिज्म कैन बी बायस, मीन्स इट कैन बी वन साइडेड क्रिटिसिज्म, एंड दैट क्रिटिसिज्म इज नॉट क्रिटिसिज्म एट ऑल, दिस इज यू नो रॉन्ग वर्क ऑफ क्रिटिसिज्म। सो क्रिटिसिज्म इज समथिंग दैट ब्रिंग्स इम्प्रूवमेंट इन अ पीस ऑफ वर्क इन एनी thing wherever it is being done, and it should be positive, you know, it should be constructive. Criticism basically hota kya hai, to Matthew Arnold ek critic hai jinko hum inshallah padhenge, he is a Victorian critic, very famous and renowned Victorian critic, and he said that criticism should be a disinterested endeavor. Criticism should be or is a disinterested endeavor to know the best thing that has been said and thought in the world. Disinterested means you should not remember, you should not have knowledge of personality. For example, aapke paas aap usse kaha gaya ki aap misal ke taur pe koi ek poem aapko la ke di gayi aur aapse kaha gaya ki aap isko check kare aur bataye ki isko technically ye poem kaisi hai, इसका सब्जेक्ट मैटर कैसा है, और इसमें मतलब जो राइटर मैसेज देना चाह रहा है, सो विली हैज ही बीन एबल टू कन्वे हिज मैसेज इन अ प्रॉपर मैनर और नॉट। सो यू आर एज अ क्रिटिक, यू हैव बीन गिवन दिस टास्क टू जज दैट पीस ऑफ वर्क। अब अगर आप क्या कहेंगे कि लिखी हुई किसकी है, भाई ये लिखी हुई है फला फला शख्स की, और वो जो पोइट है वो बहुत रिनाउंड पोइट है, एवरी वन नोज दैट पोइट वेरी वेल। जैसे मतलब कुछ शायर, हम शेक्सपियर को ले लेते हैं, कुछ शेक्सपियर की पोएम ला के देती, अब आपके जहन में आ गया पर्सनैलिटी, यार शेक्सपियर ने लिखी अच्छी लिखी होगी, आपने उस पर ज़्यादा तवज्जो नहीं दी, तो ये क्या कहलाएगा, इंटरेस्टेड एंडेवर, यू आर टेकिंग गिविंग मोर इम्पोर्टेंस टू पर्सनैलिटी। अच्छा, वही पोएम जो आपको पहले ला के दी गई, आप वही पोएम ला के दी गई और आपसे कहा गया कि किसी अननोन राइटर ने लिखी, राइटर को पता नहीं कौन है, अब आप उसे बहुत ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं, यू आर पेइंग मोर अटेंशन, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अटेंशन। सो दिस इज कॉल्ड बायस एटीट्यूड, and this is what has been negated here, is this ko yahan par negate kiya gaya hai, is this ko yahan par matlab ye uski hausla shikni ki gayi hai, aur kaha gaya hai, Nityananda ne kaha ki criticism should be a disinterested endeavor. Criticism kya hai, ki ek disinterested endeavor hai, ek koshish hai to know the best thing that has been said, that has been said and thought in the world. तो ये इसका है जिसको इंशाल्लाह आगे भी बढ़ा जाएगा, और ये लिटरेरी क्रिटिसिज्म में भी आपके पास आएगा, और ये एक जनरल सी बात कही जा रही है, यहाँ पे कोई लिटरेचर का जिक्र नहीं, यहाँ पे एक नॉर्मल सी बात की गई,
कि आप किसी चीज पे भी क्रिटिसिज्म अगर करना पड़े, किसी कस्टम पर, किसी फैशन पर, किसी डिजाइन पर, किसी कपड़े पर, किसी एक्टिविटी पर आप क्रिटिसिज्म करना पड़े, तो यू शुड बी डिसइंटरेस्टेड. आपको यू शुड टू टेक इंटरेस्ट इन द पर्सनैलिटी. ठीक है, अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ होता ऐसा है कि हम जो अमीर शख्स कुछ भी गलत कर रहा होगा तो हम उसको फैशन बना लेंगे, और अगर कोई गरीब से गलती हो जाती है तो हम उसको बहुत बड़ा मतलब ये कि बना लेते हैं, वो बना लेते हैं कि इससे वाकई यानी गरीब शख्स अगर कोई अच्छा काम भी कर रहा होगा तो उसको भी हम वी विल लुक डाउन अपॉन दैट यू नो पुअर पर्सन, यानी हम उसको हकारत की नज़र से देखते हैं. अमीर शख्स अगर कोई गलत काम भी कर रहा होगा तो वो जो है एक किस्म का फैशन बन जाए. क्यों? पर्सनैलिटी फैक्टर. इस पर्सनैलिटी फैक्टर को क्रिटिसिज्म में इंक्लूड नहीं किया जाना चाहिए, एंड दिस इज व्हाट मैथ्यू आर्नल्ड हैज सेड. फिर उसके बाद क्रिटिसिज्म इज एन इवैल्यूएटिव और करेक्टिव एक्सरसाइज दैट कैन अकर इन एनी एरिया ऑफ ह्यूमन लाइफ. ये मैं आपको बता चुका हूँ कि ये इवैल्यूएटिव और करेक्टिव एक्सरसाइज, ये किस्म की एक्सरसाइज है जो कि इवैल्यूएट करते पहले बताता है कि कौन क्या है. ठीक है, मैंने आपसे कहा ना कि आपने कोई मिसाल के तौर पर ऐसे लिखा है, मैं आपको क्रिटिसाइज करूंगा फ्रॉम लैंग्वेज पॉइंट ऑफ व्यू. आपने एक 500 वर्ड्स का ऐसे लिख के दिया और कहा सर काइंडली चेक माय ऐसे फ्रॉम लैंग्वेज पॉइंट ऑफ व्यू, फ्रॉम फ्लो पॉइंट ऑफ व्यू एंड फ्रॉम यू नो ग्रामर पॉइंट ऑफ व्यू. सो नाउ आई एम डूइंग व्हाट, आई विल राइट अ क्रिटिसिज्म ऑन योर ऐसे. सो फ्रॉम अ टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू आई विल टेल द गुड एंड बैड बोथ क्वालिटीज ऑफ योर ऐसे. From you know vocabulary point of view, I will also tell you good and bad both points. So that is called first I will do evaluation and then I will do corrective. जहाँ पे गलती होगी उनको सही करूँगा, इसको कहते हैं corrective exercise. So ये चीज़ जो है हर domain में होती है, हर domain में, यानी कि किसी भी area में आप देखेंगे तो you will first see evaluation and then correction. So criticism can therefore take many different forms. इसलिए criticism के मुख्तलिफ forms हो सकती हैं. Positive and negative effects. Criticism, of course, have positive impact and as well as negative. A positive kya hai? When criticism is made, it can bring a fruitful, enriching, and constructive effect on the recipient. Recipient usse kehte hain jis pe criticism likha jata hai, jis pe criticize, jis ko criticize kiya jata hai. Maine misal aapko pehle bhi di, abhi dobara general misal example de raha hu. For example, you have jaise hamari cricket team ki misal dena chahta hu. सबको आसानी से समझ आ जाए कि अब इसमें कुछ अच्छे खिलाड़ी भी हैं. अब वो जब सही नहीं खेलते तो क्या होता है कि यू नो सीनियर प्लेयर्स, रिटायर्ड सीनियर प्लेयर यू नो प्लेयर्स, दे क्रिटिसाइज देयर टेक्निक्स. कहते हैं यार कि यार इनकी ये चीज़ जो है वो सही नहीं है, तो दे शुड ट्राई टू इम्प्रूव दिस एरिया, अदरवाइज दे आर एक्सीलेंट. तो अगर ये इसको इम्प्रूव कर लेंगे सो इट विल बी वेरी गुड फॉर देम. अब उससे क्या होता है कि इट इज समथिंग दैट ब्रिंग्स फ्रूटफुल, इनरिचिंग एंड कंस्ट्रक्टिव इफेक्ट ऑन द रिसिपिएंट. जिसपे क्रिटिसाइज किया जा रहा होता है वो अपने उस एरिया को क्या करता है, इम्प्रूव करने की कोशिश करता है. फॉर एग्जाम्पल, इफ देर इज नो क्रिटिसिज्म, अगर कोई क्रिटिसिज्म ही ना लिखे, जैसे बहुत से ममालिक में होता है जहाँ पे आपको डिक्टेटरशिप मिलेगा या मतलब बादशाह वाला निज़ाम मिलेगा जहाँ पे क्रिटिसिज्म नहीं हो करने दिया जाता. जो क्रिटिसाइज करता है वो मतलब ये उसके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है. तो फ्रीडम नहीं है वहाँ पे ना. तो क्रिटिसिज्म क्या होता है, इट डेफिनेटली ब्रिंग्स इम्प्रूवमेंट इफ इट इज पॉजिटिव. अगर पॉजिटिव होगा तो वो इम्प्रूवमेंट लाएगा, वो बेहतरी लाएगा. बिकॉज नो वन इज परफेक्ट इन दिस वर्ल्ड, दुनिया में कोई परफेक्ट नहीं है. अगर हम ये सोचें कि यार दैट पर्सन इज परफेक्ट, ठीक है, तो इट इज नॉट लाइक दिस. दुनिया के क्रिकेट का जो सबसे बेहतरीन बैट्समैन है कहा गया, वो उनमें टॉप में जो है सचिन तेंदुलकर इंडियन बैट्समैन है वो है. हमारे बैट्समैनों में जो है इंजमामुल हक है, जूनस खान है, तो इनको भी क्रिटिसाइज किया गया है इनके दौर में जब ये खेल रहे होते थे. ठीक है, दे वर नॉट परफेक्ट, दे वर एक्सलेंट बैट्समैन. सिमिलरली बॉलिंग में वी हैव यू नो वसीम अकरम एंड वका यू नो जूनस और बहुत सारे और बॉलर्स थे, दे वर एक्सलेंट बॉलर्स, बट नो वन इज परफेक्ट. दे वर ऑल्सो क्रिटिसाइज व्हेन दे वर बॉलिंग. इसी तरह आप देखेंगे राइटर्स होते हैं, राइटर्स में भी इवन शेक्सपियर वॉज क्रिटिसाइज व्हेन ही वॉज राइटिंग 500 ईयर्स बैक. और 20th सेंचुरी में हमारे पास जो है जो अजीम राइटर्स हैं उनमें T.S. Eliot का नाम जो है वो सबसे टॉप ऑफ द लिस्ट है, ही वॉज ऑल्सो क्रिटिसाइज. सो क्रिटिसिज्म इज समथिंग दैट ब्रिंग्स इम्प्रूवमेंट, दैट ब्रिंग्स यू नो रिचनेस
एंड दैट इज समथिंग दैट हैज वेरी पॉजिटिव इफेक्ट, अगर वो पॉजिटिव है तो. इट इज बिकॉज इससे होता क्या है कि नए आइडियाज, न्यू आइडियाज एंड व्यू पॉइंट्स कैन बी जनरेटेड, नई नई चीजें जनरेट होती है और वो मसाइल को हल करने में मदद देती है. इसी तरह मैं एक मिसाल दे रहा हूँ स्कूल की, या तालीमी इदारों की मिसाल दे रहा हूँ, या किसी कॉलेज की, या किसी यूनिवर्सिटी की मिसाल दे रहा हूँ. अब वहाँ पे क्या है कि आपको कोई मसला नज़र आया, आपने स्कूल में देखा कि यार वहाँ पे जो है इंग्लिश का जो टीचर है वो उसके अंदर ये खामियाँ है कि वो सही मानों में अपना लेक्चर डिलीवर नहीं कर पा रहा, या उसका होमवर्क सही नहीं है, या वो बोर्ड का इस्तेमाल सही नहीं कर रहा, या वो कंट्रोल क्लास कंट्रोलिंग में प्रॉब्लम आ रही है, तो आपने क्या कहा, आपने उसकी टीचर की जो है क्लास को ऑब्जर्व किया, 2, 3, 4, 5 या 8, 10 क्लासेस को ऑब्जर्व किया, और उसके बाद आपने क्रिटिसिज्म लिखा. आपने लिखा कि इस टीचर की ये पॉजिटिव क्वालिटीज़ है. और नॉर्मली स्टार्ट हमें करना चाहिए पॉजिटिव क्वालिटीज़, यानी कि जो अच्छी चीज़ें वो पहले, और बाद में हमें जो बुरी चीज़ें फॉल्ट बताना चाहिए. सो यू कैन मैंशन दीज आर द गुड थिंग्स दैट वी हैव फाउंड इन दिस टीचर एंड दीज आर द फॉल्ट्स व्हिच आई हैव फाउंड इन दिस टीचर, बट दीज फॉल्ट्स कैन बी रिमूव्ड इफ द टीचर डज दिस एंड दैट थिंग. और इस तरह से इनका जो क्वालिटी ऑफ टीचिंग इम्प्रूव हो सकता है, और जो स्कूल में जो है ये बेहतरी आ सकती है. सो न्यू आइडियाज वगैरह जो है वो जनरेट होते हैं, दैट सॉल्व द प्रॉब्लम. पीपल कैन ऑल्सो बी हर्ड बाय क्रिटिसिज्म व्हेन दे एक्सपीरियंस द क्रिटिसिज्म इज अ पर्सनल अटैक. अब बाज़ औक़ात लोग क्रिटिसिज्म को पर्सनल अटैक के तौर पर ले लेते हैं, और बाज़ औक़ात लोग पर्सनल अटैक कर रहे होते हैं क्रिटिसिज्म के थ्रू, सो दैट इज ऑल्सो रॉन्ग. तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए. It should not be a personal attack. One should try to write criticism to bring improvement, not to attack personally. Psychologist, जो है इस domain में कहते हैं, they often recommend that right words should be chosen to do criticism. Criticism में जो words का इंतखाब है, that is very important. So they say the right words should be chosen to express criticism. If the words are not up to standard, so you know. Things can be worse, things can become worse. The jo intended purpose hai wo achieve nahi ho sakta. Criticism can be raised in different ways. Just some can be more successful than others. So there are different ways to raise criticism. Criticism ko raise karne ka bhi kai mukhtalif tareeke hote hain. Kuch zyada successful hai aur kuch kam. So remember, criticism has positive and negative both effects. So it is therefore very one should criticize a person, place or jo bhi ho usko very very carefully. Acha criticism ko form kaise karna chahiye, formulate kaise karna chahiye, so uske bare mein kuch there are some few things that we should remember. If criticism is formulated in the right way, there is a great possibility that recipient will accept it. Agar usko sahi tarike se formulate kiya gaya hai, yani ki usko kiya gaya hai criticism ko tanqeed sahi tarike se ki gayi hai, अंदाज दोस्त है, देर इज अ ग्रेट पॉसिबिलिटी. तो एक अच्छी पॉसिबिलिटी है कि जो जिस पर आपने क्रिटिसिज्म किया वो उसको एक्सेप्ट कर ले. अगर आपके लिए क्रिटिसिज्म सही नहीं है, सो यू नो देर इज अ लेस पॉसिबिलिटी दैट रिसिपिएंट विल एक्सेप्ट इट. इफ क्रिटिसिज्म इज बैडली एक्सप्रेस्ड, इट माइट बी रिजेक्टेड. अगर आप उस बात तो आपने ठीक, मतलब आपका जो पर्पज़ है वो तो ठीक है और जो आप कहना चाह रहे हैं वो सही है, बट यू योर वे और योर मैनर इज नॉट राइट, योर मैनर इज रॉन्ग. आपने जैसे डिलीवर किया वो डिलीवर आपका सही नहीं हुआ, यानी कि आपका तरीका का गलत था. सो इट माइट बी रिजेक्टेड नॉट बिकॉज इट इज रॉन्ग इट सेल्फ, बट बिकॉज द पीपल हु आर क्रिटिसाइज दे डू नॉट लाइक बींग टॉक टू इन दैट वे, क्योंकि जिनको आप क्रिटिसाइज कर रहे हैं वो इस अंदाज को पसंद नहीं कर रहे. सो इस अंदाज की वजह से आपका जो असल मकसद है वो खोत हो गया. दैट इज वाई मैनर इज वेरी इंपॉर्टेंट. Even if the content of criticism is quite valid, the form in which it is expressed may be so counterproductive that the criticism is not accepted. Agar content criticism ka bilkul theek hai, lekin form jisse maine kaha na tareeqekar jo hai jiske zariye jisme aapne usko matlab ye hai ki aage kiya criticism kiya, that is counterproductive. To wo counterproductive hoga ki that criticism will not be accepted, to usko koi accept nahi karega. The form is very important. The content may be something that people can work out on their own, but the form concerns the social relationship between people. Content jo hai wo to banda khud bhi kar sakta hai, lekin form ka jo taluq hota hai, jis tarika ka uska taluq hota hai,
social relationships. So there are different ways to criticize. For example, if you are writing criticism, or if you are criticizing political institutions, so you should be very careful about their mindset. You should be very careful about the people. You should know about their ideology. If you are criticizing any organization, so you should know about their organization first. How to criticize? What are the things which they take very seriously? What are the things where they are not very serious? If you are criticizing any single person, then you should know about that person's nature. You should know that about that person's habits. You should know what things may irritate that person and what things can be good to convince that person. So there are different ways through which we criticize anything. फिर कहा जा रहा है कि हाउ शुड क्रिटिसिज्म बी, तो क्रिटिसिज्म को होना कैसे चाहिए? तो क्रिटिसिज्म शुड बी टाइमली, मतलब ज्यादा उस पर जल्दी भी मत कीजिएगा. किसी आपके सामने, फॉर एग्जांपल, यू आर अ लिटरेरी पर्सन, आप एक अदबी शख्सियत हैं, ठीक है, आप जो है एक शायर हैं या आप एक नॉवेलिस्ट हैं. अब क्या है कि यू आर ऑल्सो क्रिटिक. कोई नॉवेल मार्केट में आई, आप नॉवेल ली, पढ़ी, आपने अभी पूरी पढ़ी ही नहीं कि आपने उस पर क्रिटिसिज्म लिख दिया, तो ये टू अर्ली हो जाएगा. अच्छा, आपने नॉवेल पढ़ ली और आपको पता, आपने देख भी लिया कि इसके अंदर ये फ्लॉज हैं और ये फॉल्ट्स हैं, आपने नहीं लिखा. और कई सालों बाद जब उस नॉवेल को वो खत और ही बहुत सारी नॉवेल्स मार्केट में आ गए, अब आप लिख रहे हैं, तो ये टू लेट हो जाएगा. तो टाइमली उसको होना चाहिए. नाइदर शुड बी टू अर्ली नॉर शुड बी टू लेट. इट शुड बी ब्रीफ एंड सक्सिंक्ट, यानी कि इट शुड बी क्लियर, स्टार्ट और फिनिश क्लियर होना चाहिए. एंड इट शुड बी रेलिवेंट टू द पॉइंट. ऐसा ना हो कि रेलिवेंट लिखा हो, उसी पर लिखें जो जिसको आप क्रिटिसाइज कर रहे हैं. इट शुड नॉट बी इररेलेवेंट. एंड इट शुड बी प्रिसाइज, वेल रिसर्च, और इस पर अच्छी खासी आपकी रिसर्च होनी चाहिए. इट शुड नॉट बी बेस्ड ऑन स्पेकुलेशन और हियरसे. ना हो कि आपको किसी ने कुछ बोल दिया, सुना आपने कोई बात और उस पर आपने उसका यकीन कर लिया. नो, यू हैव टू रिसर्च योर सेल्फ. एंड इट शुड बी वेल रिसर्च वर्क. ऐसा ना हो कि आपने हल्की फुल्की रिसर्च करके बस हो गया, अब मैं इसको क्रिटिसाइज करूंगा इस पर. नो, यू हैव टू डू वेल रिसर्च. कुछ लोगों का आपने देखा होगा वो मतलब ये है कि बहुत जल्दी तारीफें शुरू कर देते हैं, ये भी गलत है. इस तरह कुछ लोग बहुत जल्दी मतलब ये बुरा तनकीद शुरू कर देते हैं, ये भी गलत है. देयर शुड बी अ टाइम, वन शुड टेक टाइम, वन शुड प्रॉपरली स्टडी थिंग्स. इफ यू वॉन्ट टू प्रेज और टेल समबडी एल्स अबाउट द फॉल्ट, सो स्टडी थिंग्स प्रॉपरली एंड देन डू इट. अच्छा, क्रिटिसिज्म शुड बी सिंसियर एंड पॉजिटिवली इंटेंडेड एंड एक्शनेबल, ताकि रिसिपियंट कैन बोथ अंडरस्टैंड द क्रिटिसिज्म एंड बी मोटिवेटेड. ताकि रिसिपियंट क्रिटिसिज्म को भी समझ सके और वो उस मैसेज को करने के लिए मोटिवेटेड भी हो जाए. तो क्रिटिसिज्म शुड बी टाइमली, रेलिवेंट, वेल रिसर्च, सिंसियर एंड पॉजिटिव. ये चीज़ें जहन में रखिएगा, बिकॉज नाउ ये दिस सब्जेक्ट, इंशाल्लाह व्हेन यू स्टडी दिस सब्जेक्ट, सो यू इट विल ओपन द विंडो ऑफ योर माइंड एंड यू विल स्टार्ट थिंकिंग अबाउट. क्योंकि क्रिटिसिज्म इंसान को सोचने पर मजबूर कर देता है. आप सोचेंगे कि हम जो पढ़ रहे हैं उसमें क्या है और कैसे हम उसको देख रहे हैं. आप एक पोएम को पढ़ेंगे तो उसमें आप उसकी जो है चीज़ों को देखेंगे कि इस पोएम के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, कौन कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं और किस तरह से इसको बनाया जाता है और इसकी क्या खूबियाँ और क्या खामियाँ हैं और राइटर ने किस तरह से उसको पेश किया. सिमिलरली नॉवेल, फिक्शन एंड एसे, लैंग्वेज के उस डोमेन में लैंग्वेज के हवाले से क्रिटिसिज्म होती है. सो हाउ शुड इट बी, सो दिस इज व्हाट नॉर्मली वी हैव. अच्छा, इसके अलावा क्रिटिसिज्म के साथ एक चीज जोड़ी जाती है, क्रिएशन. व्हाट इज क्रिएशन? नाउ क्रिएशन इज द एक्ट और प्रोसेस ऑफ मेकिंग समथिंग दैट इज न्यू और कॉजिंग समथिंग टू एग्जिस्ट दैट डिड नॉट एग्जिस्ट बिफोर. या अ पीस ऑफ वर्क कैन बी, and then it is said that a piece of work can be better created if there is a better criticism. agar criticism achhi ho, ye kaha jata hai agar criticism achhi ho to ek better production ho sakti hai, ek better cheez create ho sakti hai. kyunki creation aisa nahi ki aapke samne kuch tha nahi pehle ki aapne nayi cheez create kar li. you must have something before you and then you keeping in mind that particular thing, you develop further thinking, develop further ideas in your mind and then you create something. आर यू गेटिंग मी? कि कोई चीज़ ऑलरेडी आपके पास है, जैसे एक मोबाइल फ़ोन आपके पास है, आपने इसको जहन में रखते हुए आपने कुछ सोचा और इमेजिनेटिव वे में सोचा, उसके बाद आपके जहन में कुछ और चीज़ आई,
उन दोनों को आपने मिलाया, मिलाने के बाद एक नई चीज क्रिएट कर ली, ठीक है। अब वो जो पहले की जो चीज थी उस पर अगर क्रिटिसिज्म अच्छी हुई होगी तो जो नई चीज क्रिएट हो रही होगी तो वो ज्यादा अच्छे अंदाज में हो जाएगी। सो क्रिएशन इज समथिंग दैट ऑल्सो डिपेंड्स ऑन क्रिटिसिज्म। सो व्हाट इज मोर इम्पोर्टेंट, क्रिटिसिज्म और क्रिएशन? ये एक सवाल है जो आप लोगों ने इसका जवाब देना होगा। इम्पोर्टेंट थिंग टू थिंक अबाउट के व्हाट इज मोर इम्पोर्टेंट, क्रिटिसिज्म और क्रिएशन? अहम क्या है, क्रिटिसिज्म या क्रिएशन? तो आज का जो लेक्चर है उसका फिर इसके आखिर में ये कहना चाहता हूँ कि क्रिटिसिज्म प्लेज अ सिग्निफिकेंट रोल, इट प्लेज अ सिग्निफिकेंट रोल इन एवरी फील्ड ऑफ लाइफ, एवरी फील्ड ऑफ लाइफ। याद रखिएगा, आई एम यूजिंग हियर वर्ड एवरी, इन एवरी फील्ड ऑफ लाइफ इट प्लेज अ सिग्निफिकेंट रोल इफ इट इज प्रॉपरली डन, if the criticism is constructive and if it is free of or from prejudice, agar in cheezon se wo paak ho to taasub se paak ho aur agar wo constructive ho, positive ho aur wo sahi maano mein ki gayi ho, so it plays a very very important role in every domain or field of life. That's all about today's lecture. अब अगर आप लोगों को इस हवाले से कोई सवाल पूछना हो, सो यू कैन आस्क मी। वेरी फ्यू स्टूडेंट्स हैज जॉइन टुडे। यस सर, आपने जैसे पूछा कि क्रिएशन ज्यादा इम्पोर्टेंट है या वो क्रिटिसिज्म, यस, तो उसमें आप मतलब दोनों ही इम्पोर्टेंट है ना। क्रिएशन अगर सही होगी उस पर अगर क्रिटिसिज्म होगा तो वो कंस्ट्रक्टिव होगा, अगर क्रिएशन सही नहीं भी है तो क्रिटिसिज्म होगा तो उसको कंस्ट्रक्टिव बना सकते हैं। तो वैसे इम्पोर्टेंट क्या होता है, क्रिएशन या क्रिटिसिज्म? अभी आपने मुझे बताना है कि व्हाट डू यू थिंक, मैंने आपको एक जनरल राइट नाउ डिस्कसिंग थिंग फ्रॉम जनरल पॉइंट ऑफ व्यू, अभी हम लिटरेरी पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस नहीं कर रहे, ठीक है। हम अभी वी आर टॉकिंग अबाउट फ्रॉम जनरल पॉइंट ऑफ व्यू, और व्हेन वी टॉक अबाउट जनरल, व्हेन वी टॉक अबाउट फ्रॉम जनरल पॉइंट ऑफ व्यू, सो एवरीवन नोस, कि मतलब सबको पता है कि व्हाट इज क्रिटिसिज्म, या नहीं मालूम तो अभी मैंने आपको बताया कि दुनिया में हर चीज को पर क्रिटिसिज्म होती है, जिस पे क्रिटिसिज्म नहीं होती समझ लो उसमें इम्प्रूवमेंट आती ही नहीं है, ठीक है। तो जैसे मैंने आपसे कहा ना कि डिक्टेटर, जहाँ पे डिक्टेटरशिप होती है या बादशाह का निज़ाम होता है वहाँ पे वो क्रिटिसिज्म बर्दाश्त नहीं करते, ठीक है। वहाँ सिर्फ आप प्रेज कर सकते हैं उनकी, यू कैन ओनली प्रेज देम बट यू कैन नॉट क्रिटिसाइज देम, वो उनको बुरा लगता है और वही सबसे बुरी चीज़ उनके लिए होती है। और इन डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट और या जहाँ पे नेक लोगों की गवर्नमेंट होती है तो वहाँ पे जो है क्रिटिसिज्म वगैरह जो है वो होती है और उससे बेहतरी आती है। आपको अपने बारे में पता चलता है कि यार मेरे अंदर क्या चीज़ जो है वो लैक कर रही है और क्या चीज़ जो है एबंडेंट है, यानी कि ज़्यादा है, अच्छा है और क्या बुरा है। तो What do you think about criticism or creation? मैंने creation के बारे में आपसे कहा कि ऐसा नहीं है कोई चीज़ हमने create की जिसका वजूद पहले था ही नहीं। Creation doesn't mean like this. इंशाल्लाह आगे अफलातून का जो है philosopher था उसका हम पढ़ेंगे, Aristotle जो है अरस्तु के बारे में भी हम पढ़ेंगे, because they are the pioneers of criticism. तो हम उनके हवाले से पढ़ेंगे what they say about criticism. तो मुख्तसर मैं बता रहा हूँ, उन्होंने poetry के बारे में, ज़्यादा tragedy के बारे में कहा था कि it is an imitation of an action. इमिटेशन का वर्ड इस्तेमाल किया जिसका मतलब है नकल, कॉपी, ठीक है। यानी कि ऑलरेडी एक चीज एग्जिस्ट करती है उसको देखकर आप कुछ सोचते हैं, फिर दोनों चीजें आपस में मिक्स होती हैं और उसके बाद एक नई चीज क्रिएट होती है। तो ये है क्रिएशन। सो व्हाट डू यू थिंक, व्हिच इज मोर इम्पोर्टेंट, क्रिटिसिज्म और क्रिएशन? आपका जेन क्या सवाल से बताता है? जी सर, दोनों मतलब भाई दोनों ही इम्पोर्टेंट हैं। क्रिटिसिज्म ज्यादा इम्पोर्टेंट नहीं, क्रिएशन ज्यादा इम्पोर्टेंट है। क्रिएशन, तो बेटा आपने इसको थोड़ा सा बताना होगा, थोड़ा आप सोचें, ठीक है। इस पे कोई इतना जल्दबाजी का मजाक मत कीजिएगा। याद रखिएगा ये सब्जेक्ट इंतहाई इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। इसकी खूबी ये है कि ये आपको आपके जो अभी तक आपने एक सेमेस्टर गुजारा ना उसमें आपने मतलब चीज़ें पढ़ी हैं, लेकिन आपको ये जो सब्जेक्ट है ये सोचने पर आपको मतलब ये कि मोटिवेट करेगा, इंकरेज करेगा। आप सोचेंगे कि यार ये जो हमने करा है तो उसको हमने क्यों करा है,
और इसकी क्या वजह है? याद रखिएगा, राइटर को कहा जाता है कि एक राइटर जो है वो बहुत बड़ा राइट, ये जो पेन है एक बहुत बड़ा वेपन है हमारे पास, ठीक है, और राइटर जो है वो तब्दीली ला सकता है नेशन में, कंट्री में, दुनिया में। वो बड़े बड़े राइटर्स के आपने नाम सुने हैं, ठीक है, तो वो कैसे होते हैं जब वो उन पर अच्छी क्रिटिसिज्म होती है। शेक्सपियर जो था वो एक कमर्शियल राइटर था, उसने कभी सोचा भी नहीं होगा कि वो उसको लोग दुनिया पढ़ेगी, ठीक है, उस पर अभी भी क्रिटिसिज्म लिखी जाती है और उसकी अच्छी और जो उसकी ड्रामा में किया, ड्रामों की अच्छी क्वालिटीज एंड बैड क्वालिटीज बोथ आर यू नो स्टिल मेंशन टू द होल वर्ल्ड, और जितनी ज़्यादा क्रिटिसिज्म होती है उतनी ज़्यादा उस पर बेहतरी आती है। इसी तरह से जो है कोई और ऐसे लिखना चाहता है, एसएस बनना चाहता है, तो वो भी अपने सामने जो पहले के रिसर्च पेपर्स होते हैं या उनको पढ़ता है, उनके फॉल्ट्स यानी कि नेगेटिव एंड पॉजिटिव दोनों जो उसकी क्वालिटीज़ होती हैं उनको देखते हैं, उनके बाद वो अपना एक तरीका अख्तियार करते हैं। सो क्रिटिसिज्म और क्रिएशन, मेरा आप लोगों से सवाल ये, इन दोनों में जो कौन सा अहम है आपके अपने नॉलेज, व्हाट इज योर नॉलेज, व्हाट इज इन योर नॉलेज, अकॉर्डिंग टू योर नॉलेज व्हाट इज मोर इम्पोर्टेंट? Sir, I think creation is more important, because if there is creation, then we can thought and we can criticize. Okay, if there is creation, then we can thought and we can think and criticize. So, if for example there is creation, how can that be created? Without criticism, can it be created? Without criticism, can a thing be created? I think no, sir. ये तो मसला है कि व्हाट इज मोर इंपॉर्टेंट, यानी कि व्हाट इज फर्स्ट, क्रिएशन और क्रिटिसिज्म, ये आप सोचिएगा, ठीक है। अभी आप जवाब दे रही है, इट्स वेरी गुड, लेकिन थोड़ा सा सोचिएगा कि व्हाट इज फर्स्ट, क्रिटिसिज्म और क्रिएशन, एंड व्हाट इज मोर इंपॉर्टेंट, क्रिटिसिज्म और क्रिएशन। मिसाल के तौर पर इफ यू, आपके पास घर में एक चेयर होगी, आप उस चेयर को देख लें, ठीक है, अब आप उस पर क्रिटिसिज्म ज्यादा खास नहीं कर पाएंगे, व्हाई, बिकॉज यू डोंट नो हाउ टू मेक चेयर, बट यू आर अ यूजर, एज अ यूजर यू कैन क्रिटिसाइज दैट चेयर, ठीक है। अब जो मेकर होगा, जो क्रिएटर होगा, यानी कि जो क्रिएट कर मेक बनाने वाला होगा, वो इसको ज़्यादा अच्छे अंदाज से क्रिएट करेगा, वो उस चेयर को देख कर जो है देखेगा कि इसके अंदर क्या चीज़ें मुझे जो लेक कमी नज़र आ रही है और क्या चीज़ें बेहतर है, तो बेहतर को तो रखेगा अपनी जगह, जो कमी है उसको कोशिश करेगा वो कम से कम हो, वो दूर हो जाए, नई चीज़ क्रिएट करेगा। सो क्रिएशन और क्रिटिसिज्म, that which is you know better, ab creation aapke samne hogi to ab aap criticism kar payenge, aur criticism ke bagair creation jo hai wo itni khas nahi hogi, so this is what you have to think about, aapne is pe gaur aur fikr karna hai, is pe sochna hai, theek hai, any other thing that you want to ask please, hamara jo next hoga aaj hi jo next class hai, lekin students itne kam hai isliye ho sakta hai main aaj उसको ना करूं, फिर मैं उसे तरफ से कल पे करूं, लेकिन रिमेंबर आई हैव अ क्लास, आई हैव टू क्लासेस विद यू एवरी वीक ऑन मंडे, इज दैट क्लियर? ओके सर, ओके सर, ऑलराइट, सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क मी एनी टाइम। ओके बाबा अगर इस हवाले से किसी को कोई सवाल पूछना है तो काइंडली दे कैन आस्क मी, बिकॉज टाइम इज रनिंग आउट। सो सी यू इंशाल्लाह। थैंक यू सर। नो क्वेश्चन, और कोशिश करें कि सवाल की आपके अंदर आदत बनाइए, और सवाल रेलेवेंट हो, द क्वेश्चन शुड बी रेलेवेंट, बिकॉज according to your research a student can gain 50% knowledge by asking questions, aur jo sawal nahi puche to wo jo hai 50% knowledge se deprive ho jate hain, they do not get 50% knowledge, to unki knowledge bahut behdood ho jati hai, so questions bhi relevant hone chahiye na, aur irrelevant question pooch ke jo hai teachers for apna rivazak that your teacher ke bina relevant question hi jo topic hai usse relevant hona chahiye, then student or a person can get you know more in short time. Okay, so see you now inshallah, maybe tomorrow second lecture mein aapko ya aur time usko record karke bhej do, ya I will send you the request. Okay, thank you very much.